आज हमारे वर्कशॉप में आई एक महिंद्रा स्कॉर्पियो। कस्टमर बोल रहे थे कि गाड़ी कभी स्टार्ट हो रही है और कभी नहीं हो रही है। स्कैनर लगाया, एरर आया, इंजन मैग्नेट सेंसर या क्रैंकशॉफ्ट सेंसर रीडिंग मिसमैच थी। स्टार्ट सिग्नल कभी डिटेक्ट हो रहा है, कभी फेल हो जा रहा है। प्रॉब्लम मिली इंजन मैग्नेट में जो फ्लाईव्हील के साथ लिंक होता है। पुराना मैग्नेट वीक हो चुका था तो किया फुल रिप्लेसमेंट OEM क्वालिटी पार्ट के साथ। रिप्लेसमेंट के बाद एक सेल्फ में स्टार्ट हो गई। इंजन स्मूथ और डैशबोर्ड भी बिल्कुल एरर फ्री। आपकी स्कॉर्पियो में भी कभी स्टार्ट इशू या क्रैंक सिग्नल का एरर आए तो डिले नहीं करें। आइए ग्रंथिकार मंडला आउटलैंडर, जहां मिलता है एग्जैक्ट प्रॉब्लम का परफेक्ट सॉल्यूशन।